इस वीडियो में हम बनाएंगे ओट्स की 3 वेट लॉस फ्रेंडली रेसिपीज जिनसे आप हेल्दी वे में बिना अपने टेस्ट से कॉम्प्रोमाइज किए वेट लॉस कर सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सीमा और मैं एक सर्टिफाइड न्यूट्रिशनिस्ट हूं। मैंने अपना 28 केजी 28 किलो वेट लूज किया है 100% हेल्दी और नेचुरल वे से, और इन वीडियोस के थ्रू मैं अपने वेट लॉस एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करती हूं। तो इसीलिए अगर आपने ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि ये चैनल आपको पतला होने में काफी हेल्प करेगा। और साथ ही दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे आपको मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए बिना देर किए बनाते हैं ओट्स की टेस्टी, हेल्दी और वेट लॉस फ्रेंडली रेसिपीज। सबसे पहले हम बनाएंगे मसाला ओट्स। ये मेरे फेवरेट हैं। इसे आप टोटल 10 मिनट में बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है इंस्टेंट ओट। वैसे तो मैं स्टील कट ओट्स यूज करती हूँ, पर ज्यादातर लोग इंस्टेंट ओट्स यूज करते हैं, इसीलिए मैं इन्हें यहाँ पर यूज कर रही हूँ। तो हम ले रहे हैं इंस्टेंट ओट्स, कैप्सिकम जिसे मैंने बारीक चॉप किया है, हरा धनिया, प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, खीरा जिसे हम कुकुम्बर भी कहते हैं, जीरा, राई, हींग, और मैंने यहाँ पर कुछ मिक्स सीड्स लिए हैं। इसमें मैंने लिया है पंपकिन सीड्स, अलसी के बीज, थोड़े से मूंगफली के दाने, थोड़े से तिल के बीज। इसके साथ मैंने लिया है काली मिर्च और काला नमक। इसे बनाना बहुत ही आसान है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने बहुत ही थोड़ा कोकोनट ऑयल इस पैन में डाला है। ये पिघल गया है। अब इसमें मैंने हींग, जीरा और राई को इसमें डाला है। इसे हम अच्छे से हिलाकर तड़का लेंगे। इसके बाद ये नट्स मैं इसमें डाल रही हूँ। इन्हें भी थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। आप ये इन्हें अवॉइड भी कर सकते हैं। मुझे इनका क्रंच अच्छा लगता है ओट्स में, इसीलिए मैं इन्हें डाल रही हूँ। अब हम एक एक करके सारी सब्जियां इसमें डालेंगे। आप इन सब्जियों के अलावा भी और सब्जियां अपने स्वाद और मौसम के हिसाब से इसमें मिला सकते हैं। जितनी ज्यादा से ज्यादा सब्जियां आप इसमें मिलाएंगे, ये उतना ही हेल्दी और टेस्टी बनेगा। मैंने सारी सब्जियां इसमें मिला दी हैं। सिर्फ हरा धनिया मैंने अभी तक नहीं डाला है। इसे 1 मिनट के लिए ऐसे ही फ्राई करेंगे। अब आप देख सकते हैं हमारी सब्जियां थोड़ी सी ट्रांसलूसेंट हो गई हैं। अब इसमें हम ओट्स डालेंगे। ओट्स डालकर हम इसे 1 मिनट के लिए रोस्ट करेंगे। अब हम इसमें अपने स्वाद के हिसाब से मसाले ऐड करेंगे। मैं इसमें मिला रही हूँ काली मिर्च, काला नमक। आप अपने स्वाद के हिसाब से इसमें और मसाले भी डाल सकते हैं, जैसे कि लाल मिर्च, सादा नमक या फिर अमचूर पाउडर। जो भी आपको स्वाद पसंद है आप इसमें मिला सकते हैं और इसका स्वाद बदल सकते हैं। मैंने अब इसमें मसाले भी मिला दिए हैं। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे पकाऊंगी। मैंने इसमें लगभग आधा कप पानी मिलाया है। अब हम इसे इसी तरह पकने देंगे। मैं इसमें थोड़ी सी हल्दी भी मिला रही हूँ। आप चाहें तो इसमें मिलाएं या फिर रहने दें। और इसे इसी तरह से 2 से 3 मिनट के लिए हम ढककर पकाएंगे। 2 मिनट हो गए हैं। हम इसे हटाकर देखते हैं। हमारे ओट्स बिल्कुल पककर तैयार हो गए हैं। अब हम फ्लेम बंद कर देंगे और अब ये सर्व करने के लिए तैयार है। अब सबसे लास्ट में हम ऊपर से इसमें हरा धनिया मिलाएंगे और उसे भी मिक्स कर लेंगे। ये लीजिए, आपके टेस्टी, हेल्दी और चटपटे यमी मसाला ओट्स बनकर तैयार हैं। सेकंड टेस्टी ओट्स रेसिपी बनाने के लिए हमने लिया है इंस्टेंट ओट्स, बेसन, हरा धनिया, चॉप्ड ऑनियन, चॉप्ड टोमेटो, चॉप्ड गार्लिक, चॉप्ड ग्रीन चिली, थोड़ी सी हींग, साबुत जीरा, काला नमक और काली मिर्च पाउडर। ये सबसे आसान, सबसे जल्दी बन जाने वाली टेस्टी और हेल्दी ओट्स रेसिपी है।
इसे बनाने के लिए मैंने एक बड़ा बाउल लिया है और अब सभी इंग्रेडिएंट्स को एक एक करके मैं इस बाउल में ऐड करूंगी। मैंने डाला है ओट्स, बेसन, टोमेटो, ऑनियन, ग्रीन चिलीज, गार्लिक, हींग और जीरा और सबसे लास्ट में हरा धनिया। आप इन सब्जियों के अलावा भी मौसम और आपके स्वाद के हिसाब से अलग अलग सब्जियां बारीक चॉप करके इसमें डाल सकते हैं। अब सबसे आखिर में हम डालेंगे काला नमक और काली मिर्च। ये आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें ऐड करेंगे। अब हमने सभी इंग्रेडिएंट्स इस बाउल में डाल दिए हैं। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी मिलाते हुए इसका अच्छा सा बैटर रेडी कर लेंगे। ये देखिए हमारा बैटर रेडी है। मैंने इसको अभी थोड़ा थिक कंसिस्टेंसी में रखा है। अब इसे इसी तरह 5 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 5 मिनट हो गए हैं। आप देखिए ये घोल थोड़ा और ज्यादा गाढ़ा हो गया है। हम इसमें अब थोड़ा सा और पानी मिलाएंगे, बहुत थोड़ा सा पानी मिलाएंगे और इसको इस कंसिस्टेंसी में ले आएंगे। अब ये हमारा घोल तैयार है चीला या पैनकेक बनाने के लिए। चीला बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक पैन को गरम किया है। ये गरम हो गया है। अब हम इसमें हमारा बैटर डालेंगे। बैटर को डाल के सर्कुलर मोशन में आप इसे स्प्रेड करेंगे। जब ये अच्छे से स्प्रेड हो जाए आप इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। अब आप देख सकते हैं ये हमारा चीला एक तरफ से पूरा ड्राई हो चुका है, मतलब ये पलटने के लिए तैयार है। अब आप इसे पलटे की हेल्प से पलट लेंगे। आप देखिए ये बहुत ही अच्छे से सिक गया है। इसी तरह हम इसे दूसरी तरफ भी सेक लेंगे। आप देख सकते हैं हमारा चीला दूसरी तरफ से भी बहुत अच्छे से सिक गया है। हम हीट बंद करके ये चीला ले लेंगे और ये हेल्दी टेस्टी ओट्स चीला बनकर तैयार है। आप इसे ग्रीन चटनी के साथ, चाहे वो धनिया की हो, चाहे से पुदीना की, चाहे से करी लीव्स की, आप इसे एंजॉय करें। थर्ड टेस्टी ओट्स रेसिपी हम बनाने जा रहे हैं ओट्स उपमा। इसके लिए हमने लिया है ओट्स, थोड़ी सी सूजी, चॉप्ड टमेटो, हरा धनिया, चॉप्ड ऑनियन, चॉप्ड कुकुम्बर, करी लीव्स, मूंगफली के दाने, राई के दाने, आधा नींबू, काली मिर्च और काला नमक। आप इस ओट्स उपमा में अपनी पसंद और मौसम के हिसाब से और दूसरी सब्जियां भी बारीक चॉप करके डाल सकते हैं। ओट्स उपमा बनाने के लिए हम सबसे पहले एक गरम पैन में ओट्स और सूजी को ड्राई रोस्ट कर लेंगे। इसमें हमें कोई भी घी या रिफाइंड ऑयल नहीं मिलाना है। हमें सिर्फ इन्हें गरम पैन में हल्का हल्का रोस्ट करना है। मैंने लगभग 2 से 3 मिनट इसे ड्राई रोस्ट किया है और आप देख सकते हैं हमारे सूजी और ओट्स का कलर चेंज होने लगा है। ये गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम इसे अलग बर्तन में निकाल लेंगे। मैंने ये सूजी और ओट्स को बाउल में निकाल लिया है और पैन में 1/4 टीस्पून कोकोनट ऑयल गरम किया है। ऑयल गरम होने पर मैं इसमें ये राई डाल रही हूँ और इसे तड़काएंगे। हमारे राई के दाने चटकने लगे हैं। अब हम इसमें मिलाएंगे मूंगफली के दाने और इन्हें भी ऐसे हिलाते हुए थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे करी लीव्स,
प्याज, टमाटर और हिलाते हुए इन्हें पकाते जाएंगे। डाला है कुकुम्बर और अब हम डाल देंगे हमारी रोस्टेड सूजी और ओट्स। अब हम इसमें मिलाएंगे मसाले। काला नमक, आप अपने स्वाद के हिसाब से इसमें सादा नमक और लाल मिर्च भी मिला सकते हैं। मैं यहाँ सिर्फ काला नमक और काली मिर्च ऐड कर रही हूँ। अब हम इसमें डालेंगे पानी। हमें पानी डालते हुए इसे लगातार हिलाना है ताकि लम्स ना बने। अब इसे हिलाते हुए पकाएंगे जब तक कि ये पानी सूख ना जाए। आप देख सकते हैं ये धीरे धीरे ड्राई हो रहा है। हमें इसी तरह इसे 15-20 सेकेंड और पकाएंगे जिससे ये कम्प्लीटली ड्राई हो जाए। अब सबसे लास्ट में हम इस पर हरा धनिया डाल देंगे और डालेंगे थोड़ा सा नींबू का रस। ये ऑप्शनल है। ये लीजिए, आपका हेल्दी, टेस्टी और वेट लॉस फ्रेंडली उपमा तैयार है। चलिए अब बात करते हैं आपको ओट्स किस समय खाना चाहिए। वैसे तो आप किसी भी वक्त ओट्स खा सकते हैं, पर इन्हें ब्रेकफास्ट में खाना सबसे ज्यादा फायदेमंद है क्योंकि इनमें फाइबर, मैग्नीशियम और कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं जो आपकी क्रेविंग्स को कम करते हैं, आपको लंबे समय तक भरा भरा महसूस कराते हैं, जिससे आप ओवरऑल पूरे दिन में कम कैलोरीज का इंटेक करते हैं जो कि आपके वेट लॉस के लिए काफी जरूरी है। पर जैसा मैं आपको हमेशा कहती हूँ, कोई भी एक स्पेसिफिक फूड खाकर आप वेट लॉस नहीं कर सकते। उसके लिए आपको अपनी कंप्लीट डाइट पर ध्यान देना चाहिए और कम से कम डेली 20 मिनट एक्सरसाइज करना चाहिए। तभी आपका हेल्दी वे में वेट लॉस होगा और रेगुलर होगा। अभी के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आप मेरी पर्सनल गाइडेंस में वेट लॉस करना चाहते हैं तो मेरे ब्लॉग healthysystem.in के जरिए मुझसे कांटेक्ट करें। और अगर आप मेरे ही शहर जयपुर में रहते हैं तो मेरे वेट लॉस गाइडेंस सेंटर जो कि मानसरोवर में है, वहां आकर मुझसे मिल सकते हैं। और अगर आप मेरी मंथ वाइज वेट लॉस जर्नी देखना चाहते हैं, मैंने किस तरह की एक्सरसाइज की, किस तरह की डाइट ली, तो आप मेरे ब्लॉग healthysystem.in पर जरूर देखें। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें जिससे ये दूसरे लोगों के भी काम आ सके। और ऐसे ही इफेक्टिव वेट लॉस वीडियोस के लिए मेरे इस चैनल वेट लॉस विद सीमा को जरूर सब्सक्राइब करें।